ईरान और अमेरिका की जंग में अब तक की सबसे सनसनीखेज खबर सामने आई है। दावा किया जा रहा है कि ईरान ने अमेरिका के उस F-15 ईगल फाइटर जेट को मार गिराया है, जिसका 50 सालों का रिकॉर्ड एकदम बेदाग था। अंतरराष्ट्रीय एजेंसी राइटर्स के मुताबिक एक अमेरिकी अधिकारी ने दबी जुबान में कबूल किया है कि उनका विमान ईरान की सरजमी पर गिर चुका है। 850 करोड़ की कीमत वाला यह लड़ाकू विमान अब मलबे के ढेर में तब्दील हो चुका है। ईरान ने बाकायदा मलबे की तस्वीरें जारी कर अमेरिका के सैन्य गुरूर को मिट्टी में मिला दिया है। क्या ट्रंप का यह दावा कि उन्होंने ईरान की वायुसेना खत्म कर दी है, अब पूरी तरह झूठा साबित हो चुका है? बड़ा सवाल है।